अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी अच्छे हैं। तो आज की रेसिपी आप लोगों के लिए तो लाए हम चिकन मखनी हांडी। तो एकदम इजी स्टाइल में बना रहे हैं, इजी तरीके से फटाफट बन जाने वाली डिश है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक पैन में कढ़ाई में बटर ऐड कर देंगे। 1 क्यूब हमने डाला है और उसमें फिर ऑयल डाल देंगे। ये चम्मच आप दो देख रहे हो, 1 चम्मच हमने ऑयल ऐड किया इसमें। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा जितना भी आपको यानी खाते हो कम ज़्यादा तो आप इसमें ऐड कर दीजिए। देखिए 4 सब्ज़ इलायची हैं और इसमें हम आधा किलो चिकन का हिसाब से हम बता रहे हैं आपको। ग्रेवी आप बढ़ा सकते हो, चिकन आपका ज़्यादा हो तो। और ये देखिएगा फ्रेंड्स, 2 से 3 बड़े साइज़ के प्याज हैं। ये पेस्ट है, इसमें ज़्यादा पानी हमने ऐड नहीं किया, सूखा पेस्ट है। और इसको क्योंकि भूनने में आसानी रहेगी, पानी रहेगा तो टाइम लगेगा ना। और इसको थोड़ा भूनेंगे अब अच्छा से, ब्राउन ब्राउन कलर इसका, यानी कच्चापन जो दिखने में वाइट कलर चेंज हो जाना चाहिए हल्का सा। तो देखिए ढक के हमने पकाया था, पक चुका है, प्याज का कच्चापन दूर हो चुका है। और इसमें चिकन ऐड कर देंगे। ये आधा किलो चिकन है और बस इसको मिक्स कर देंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, 1 चम्मच है, चम्मच आप लोग देख सकते हो। और ये स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड करेंगे। और ज़रा सा ये देखिए, ये चम्मच जो देख रहे हो 2 चम्मच है धनिया पाउडर हमने ऐड किया है। और हाफ़ स्पून है हल्दी पाउडर। चिली फ्लेक्स का ऐड करेंगे इसमें, रेड चिली का नहीं ऐड करना है, लेकिन हमने थोड़ा ऐड कर दिया था, आप मत ऐड करिए। अगर तीखा चिली फ्लेक्स से तीखा वाला हो तो हो जाएगा इतने में। और इसको चला देंगे, अच्छे से ढक देंगे, पकने के लिए छोड़ देंगे। ये ज़ीरा पाउडर हमने ऐड किया है, हाफ़ स्पून, और इसको मिक्स कर देंगे। और हमारे चैनल पर जो न्यू है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। और अभी हमने चाट मसाला ऐड किया है, हाफ़ टी स्पून था। और ये है गरम मसाला, हाफ़ स्पून। और फिर और लास्ट में डालेंगे गरम मसाला, होममेड गरम मसाला। आपके पास रेडीमेड हो तो आप रेडीमेड यूज कर सकते हो। अभी इसको ढक देंगे। इसमें थोड़ा पानी भी छूटा था। और देखिए अपना मसाला भी रेडी हो चुका है। और इसमें 1 कप के करीबन दही हमने ऐड किया, फेंटी हुई दही है और खट्टा बिल्कुल नहीं है। कम से कम इसमें 200 ग्राम दही था। अच्छे से फेंट के इसको डालिएगा। हरी मिर्च है, 4 से 5 हरी मिर्च हमने कटिंग करके ऐड कर दिया है। और ये 1 स्पून गरम मसाला पाउडर है। इसको सारे मसाले चिकन मिक्स कर देंगे। अभी इसको और पकाना है। अभी इसमें पानी ऐड कर देंगे, क्योंकि चिकन भी गलना है, चिकन भी गल जाएगा, मसाला भी पक जाएगा। तो अच्छे से सब मिक्स करके इसको छोड़ देंगे हम। और भी क्या करेंगे, थोड़ा पानी ऐड करके इसको ढक देंगे। फ्रेंड्स वीडियो देखते देखते लाइक भी कर दें। और देखिए फ्रेश क्रीम है, इसको करीबन ये देखिए 1 कप के करीब हमने ऐड किया है। आपके पास फ्रेश क्रीम मत नहीं हो जैसे, तो घर का मलाई निकाला हुआ दूध के ऊपर की मलाई अपन हम लोग निकाल देते हैं ना, उसको फेंट के आप ऐड कर दीजिएगा। तो उसमें क्या है, इसमें टेक्सचर जो मखमलीपन आ जाएगा, अच्छा सा सिल्की ग्रेवी बनेगी। और देखिए सूखा कढ़ाई हमने ले लिया है, इसमें थोड़ा से कसूरी मेथी हमने रोस्ट कर लिया है, वो क्रश करके ऐड कर देंगे। और थोड़ा सा ऑयल डाला है, बटर आप डाल लीजिए, ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाएगा, इसमें ज़ीरा डाल दिया है।
और देखिए ये है इसमें मेन चीज़, शिमला मिर्च हैं 2, हमने चौकोन शेप दे दिया था। एक टमाटर हमने इस चौकोन शेप दे दिया था इसमें, और इसको हल्का ही रोस्ट करना और इसमें ऐड कर देंगे। ज़्यादा पकाना नहीं है, नहीं इसमें ये नरम हो जाएंगे, इसमें क्रंची जो क्रंचपन रहता है वो ख़त्म हो जाएगा। तो सारे इसको मिक्स कर देंगे, थोड़ा ढक देंगे 2 मिनट के लिए, बस बन के रेडी हो गया हमारा मखनी चिकन हांडी। तो बस डिश आउट कर लेंगे। और प्लीज़ गाइज़ हमारे चैनल पे जो न्यू है सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, और इंस्टा पर हमारी आईडी है वहाँ भी फॉलो करें। आईडी हमारी है महनाज 0021। तो हमारी रेसिपी आपको कैसे लगती है तो प्लीज़ बताइएगा, हमको भी मालूम पड़े आपको पसंद आती हैं कि नहीं आती हैं। प्लीज़ अपना रिव्यू ज़रूर दें। तो मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय। दुआ में याद रखिएगा। और रमज़ान कैसे चल रहे हैं आप सभी को फिर से एक बार रमज़ान के महीने के रोज़े बहुत बहुत मुबारक हो, आपके अच्छे गुज़रें। अल्लाह करम से अभी तो सब अच्छे ही चल रहे हैं। तो फ्रेंड्स देखिए चिकन मखनी हांडी बन के रेडी है। आप लोग भी बनाइए हमारे तरीके से और कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।